तो क्या आपको भी चाहिए एल्ग्रो जैसे साउंड इफेक्ट लाइक दिस? तो मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ 15+ साउंड इफेक्ट्स जो आप अपनी वीडियो में लगा सकते हो, जैसे कि एल्ग्रो लगाते हैं। तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में जाएंगे और आपको पिन लिंक मिलेगा और आप क्लिक करेंगे तो आपको एंड 15+ मिलेंगे। आप सिंपली से उसको डाउनलोड कर लेना, अपनी वीडियो में ऐड कर लेना, आपकी एल्ग्रो जैसी वीडियो जिसे तैयार हो जाएगी। और उसी वीडियोस के लिए AD Extra को सब्सक्राइब कर दो।